नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से अपने YouTube चैनल में। दोस्तों आज हम शुद्रादि कवात के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों शुद्रादि कवात आयुर्वेद के ग्रंथों में इसका वर्णन मिलता है। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कवात है जिसका उपयोग करने से समस्त प्रकार के कफज रोगों का नाश होता है। कफज रोगों का मतलब है श्वास, खांसी, दमा, न्यूमोनिया, इन जुखाम, खांसी, पीनस, साइनस, इन सभी रोगों को ये दूर कर देता है। इसलिए इसको शुद्रादि कवात कहते हैं। इनमें सिंपल 4-5 औषधियों का उपयोग किया जाता है जिन्हें आप आसानी से मार्केट से लाके उपयोग कर सकते हैं और इसको बनाना बेहद ही आसान है और इसका प्रयोग करना भी बेहद आसान है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप इसका बेझिझक उपयोग कर सकते हैं और मात्र कुछ पैसे लगा के आप इसको खरीद सकते हैं। यानी कि जो जड़ी बूटियाँ इसमें डलती हैं उनको खरीद सकते हैं और बना भी सकते हैं। बहुत ही कम खर्चा इसमें आता है और आप अपना रोग भी जल्द से जल्द दूर कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अब बात करते हैं शुद्रादि कवात में कौन कौन सी औषधियों का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों शुद्रादि कवात में छोटी कटेरी की जड़, गिलोय, सौंठ और पुष्करमूल, इन 4 औषधियों का ही प्रयोग किया जाता है जो कि आपके आसपास में भी या तो मिल जाएगी या फिर पंसारी के पास तो निश्चित ही मिल जाएगी। बिल्कुल आसान है, आप कहीं से भी पंसारी के पास जाइए, ये नाम बताइए उनको, आपको बिल्कुल दे देगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप ये सभी औषधियाँ लाने के बाद में आपको इनको अच्छे से साफ़ करना है। अच्छे से साफ़ करने के बाद में इनका आपको यवकूट करना है। यवकूट का मतलब जौ के दाने के बराबर इसका कूट के पाउडर तैयार करना है। ज़्यादा बारीक आपको नहीं पीसना है, जौ के दाने के बराबर इसका टुकड़े कर लेना है। टुकड़े करने के बाद में हाँ एक बात और, ये सभी जो चारों औषधियाँ हैं आपको समान मात्रा में लेनी है। यानी कि अगर आप 10-10 ग्राम लेते हो तो 40 ग्राम लगभग ये बन जाएगा। अगर 20-20 ग्राम लेते हो तो 80 ग्राम बन जाएगा। अगर 100-100 ग्राम लेते हो तो 400 ग्राम बन जाएगा। आपको समान मात्रा में ये लेना है। समान मात्रा में लेने के बाद में आपको पाउडर जौ के बराबर इसके दाने कर लिए। अब जब भी आपको बनाना हो तो वही विधि है, इससे 2 चम्मच यानी 10 ग्राम लगभग आपको औषधि की मात्रा लेनी है और लगभग 16 गुना पानी आपको लेना है उबालने के लिए। औषधि से 16 गुना पानी लेके उस पानी में इस औषधि को डालना है और उबालते जाना है। मंद अग्नि पे इसका पाक करना है और जब उबलते उबलते जब इसका चौथा हिस्सा शेष रह जाए तो इसको अग्नि से उतार लेना चाहिए। उतारने के बाद में इसको हल्का ठंडा कर लीजिए, यानी गुनगुना सा रहे। गुनगुना रहने के बाद में आपको इसमें से थोड़ा शहद मिलाना है। शहद मिला के आपको दिन में 3 से 4 बार इसका सेवन करना है। 3-4 दिन तक अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आपको फ़र्क भी महसूस होने लगेगा और श्वास रोगों के अलावा, कफ रोगों के अलावा ये अरुचि में भी काम करता है। अगर आपको भोजन के प्रति रुचि नहीं है तो भी यह काम करेगा। तो आप इसका प्रयोग बिल्कुल कीजिए। ये आसान विधि है बहुत इसको बनाने की। और अगर आपको इसके अलावा कमर में दर्द भी रहता है, यानी कि पीठ में दर्द रहता है, कंधे जकड़े रहते हैं, कमर जकड़ी रहती है, तो भी आप इसका प्रयोग कर सकते हो। ये थी शुद्रादि काढ़ा बनाने की विधि। आप ज़रूर बनाइए और फ़ायदा उठाइए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोज़ को आप शेयर कीजिए ताकि बाकी के लोगों को भी फ़ायदा हो सके। क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है कि आयुर्वेदिक दवाइयाँ कैसे बनती हैं। लोग समझते हैं आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ होती है, पता नहीं कैसे क्या बनती होंगी, हम तो जानते ही नहीं। अगर गलत औषधि खा लिए तो दिक्कत हो जाएगी। हाँ दिक्कत हो सकती है, लेकिन हम तो आपको पूरी जानकारी देते हैं औषधि के बारे में कि आप कैसे बना सकते हो, कैसे इसका यूज़ कर सकते हो, कब खाना चाहिए, कब नहीं खाना चाहिए। ये सारी जानकारी हम इस चैनल के माध्यम से देते हैं। तो आप क्यों नहीं इसे बनाते? आप बिल्कुल बनाइए। आप बड़े बड़े हॉस्पिटलों के चक्कर काटने से बच सकते हैं और अपना पैसा भी बचा सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय आयुर्वेद।